स्वागत है भाई आपका रॉयल एनफील्ड सर्विस सेंटर के अंदर। ये देखिए आप क्लासिक है आपके सामने। अभी हम सेल बैरिंग चेंज करने जा रहे हैं, जो कि स्टार्टिंग प्रॉब्लम में कभी भी खट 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 करके आवाज़ आती है ना, तो ये बैरिंग की आवाज़ आती है। जब आपका बैरिंग दोनों तरफ मूवमेंट हो जाती है ना, जैसे इस टाइप हो गया, अब दूसरी तरफ घुमा के देखो ना, मूवमेंट दोनों तरफ हो गई है, इसलिए बैरिंग ख़राब है। अब नया बैरिंग दिखा रहे हैं आपको, देखते हैं। तो भाई ये नया बैरिंग है, देखो वन साइड ही घूमेगा ये आपका, इस तरफ नहीं घूमेगा, क्योंकि ये नया बैरिंग है, ये ओके रिपोर्ट है। तो आपको कभी भी सेल बैरिंग ख़राब होता है तो ये डलवा लें, नहीं तो आपका इंजन का भी काम हो सकता है, जिससे गरारी ख़राब हो सकती है अंदर की। ये आपको पड़ेगा 4500। तो भाई और भी जानकारी के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें।